ये है हायर का 3 स्टार डबल डोर रेफ्रिजरेटर। इसमें दिक्कत कंप्रेसर का रहता है और इसका कूलिंग कॉइल लीकेज रहता है, तो फटाक से कंप्रेसर लगाते हैं और कूलिंग कॉइल का जो रहता है लीकेज उसको रिपेयर करते हैं। उसको रिपेयर करने के बाद इसमें फ़िल्टर लगाते हैं, फ़िल्टर को ब्रेजिंग कर लेते हैं और इसके सक्शन लाइन को फ्लश करते हैं। सक्शन लाइन अच्छे से फ्लश हो जाता है तो इसको कंप्रेसर में सक्शन लाइन को ब्रेजिंग कर देते हैं। ब्रेजिंग करने के बाद इसको वैक्यूम पे लगा देते हैं। वैक्यूम अच्छे से हो जाता है तो उसके बाद इसमें गैस रिलीज करते हैं। अब बताइए इसमें गैस रहेगा ही नहीं तो कूलिंग कहाँ से करेगा। कस्टमर बोल रहे हैं बिल्कुल ठंडा नइखे कराता। तब बताइए गैस रहेगा ही नहीं तो कूलिंग कैसे होगा। तो अब देखिए कूलिंग इसका पूरा धुआं फेंकने लगता है 10 मिनट के अंदर ही। उसके बाद इस कॉल को हम कंप्लीट करते हैं, कस्टमर को चेक कराते हैं कि देखिए कूलिंग इसका। उसके बाद हम अपना नेक्स्ट कंप्लेन को निकल